हाय दोस्तों। आपको दोस्तों संत कुमार मनोरंजन चैनल पर आने के लिए दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आज दोस्तों मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज फिर लोगों ने कमेंट करके बताया कि भाई जो जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनका आवाज़ सुनो। दोस्तों आप ही लोग के ख्वाहिश पर मैं यह वीडियो लेके आया हूँ। जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनका आवाज़ अगर अच्छा लगे दोस्तों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों सुनने के लिए आप लोग हो जाइए तैयार। दोस्तों इस सबसे पहले इस छोटे बच्चे की आवाज़ सुनाता हूँ। अगर अच्छा लग रहा है दोस्तों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिए। अब दोस्तों मैं आपको सुनाता हूँ 5 साल का बच्चा होता है उसका। जब 5 साल के बच्चा का दोस्तों जब उसके मम्मी मार देते तो कैसे रोता है। उसके पिताजी उधर से आते हैं तो बोलते हैं किस लिए रो रहे। मम्मी मम्मी मारती है। क्यों मम्मी मारी है। मैं वीडियो था तुम्हारे मनोरंजन चैनल पर नहीं देती हूँ इसलिए मम्मी मम्मी मारी है। क्यों दूसरा की वीडियो देखते हो। संत कुमार मनोरंजन कहीं वीडियो देखते। अच्छा मुझसे से गलती हो गई। मैं अब से संत कुमार मनोरंजन का वीडियो देखूंगा क्योंकि वह मजेदार वीडियो बनाते रहते हैं। हाँ संत कुमार का ही वीडियो देखना। अब दोस्तों मैं जो 8-9 साल का आवाज बच्चा होता है उसका आवाज सुनाता हूँ। अच्छा सुनते हो जानते हो क्या सच में संत कुमार वीडियो बनाते हैं। वो बच्चों का आवाज भी निकालते हैं। अरे हाँ भाई हाँ संत कुमार मनोरंजन का वीडियो सही में बनाते हैं। वो बहुत बहुत मनोरंजन का ही वीडियो बनाते हैं। सभी प्रकार के जानवरों का आवाज और गाड़ियों का आवाज महिला का आवाज बूढ़ा बच्चे सभी का आवाज निकाल देते हैं। और तो और बच्चे का छोटे छोटे बच्चे का आवाज भी निकाल देते हैं। अरे भाई मैं तो जानता नहीं था। अब तो मैं चैनल को जरूर उनका सब्सक्राइब करूँगा और हाँ लाइक बेल आइकन जरूर दबा दूंगा क्योंकि उनका वीडियो मजेदार आते रहते हैं। कैसा लगा दोस्तों यह आवाज़। दोस्तों अच्छा लगा दोस्तों लाइक कमेंट कीजिए दोस्तों।